अस्सलामुअलैकुम, मैं दिलकश निगार आपको अपने चैनल दिलकश ब्यूटी में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह पाक की रहमत से बिल्कुल खैरियत से होंगे। रेशा और बलगम एक ऐसा मर्ज है जो इंसान की ज़िंदगी अजीरन करके रख देता है। अक्सर लोगों के नज़ला ज़ुकाम और खांसी की बीमारी में बलगम बहुत बहता है। ये सूरत हाल काफ़ी तकलीफ़देह होती है। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि बलगम बहने से दिमाग और नज़र कमज़ोर होती है। इसीलिए आज मैं आपको रेशे और बलगम के खात्मे का एक तीर बहदफ और आजमूदा इलाज बताऊंगी। इस नुस्खे की बदौलत आपकी बलगमी खांसी, नज़ला ज़ुकाम, रेशे, गले की खराश, आवाज़ का बैठ जाना और गले में बलगम का फंस जाना जैसे अमराज से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। इससे पहले कि मैं आपको आज के इस कारआमद नुस्खे के इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताऊं, आप प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें। नीचे लगे रेड सब्सक्राइब बटन को दबा दें और इसके साथ लगे बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आपको मेरी डेली न्यू वीडियोस सबसे पहले मिल सकें। और रेशे और बलगम को ख़त्म करने के इस नुस्खे में जो अज्जा इस्तेमाल होंगे उनमें शामिल हैं 1 गिलास पानी और 1 चम्मच आपने साबुत कलौंजी लेनी है। रेशे और बलगम को ख़त्म करने के इस कारआमद नुस्खे को बनाने का तरीका ये है कि आप एक छोटी साफ देगची ले लें या एक पैन ले लें। अब आप इसमें 1 गिलास सादे पानी का डालें। 1 गिलास आपने पानी का इसमें डालना है और अब आप इसमें 1 छोटा चम्मच साबुत कलौंजी का शामिल करें। 1 टीस्पून आपने कलौंजी लेनी है। कलौंजी बहुत सी बीमारियों का बेहतरीन इलाज है। इसकी तासीर गर्म होती है। ये नज़ला ज़ुकाम, खांसी, रेशे और बलगम के अमराज में निहायत मुफीद है। अब आपने करना ये है कि ये दोनों अज्जा को मिक्स करके आप ये देगची दरमियानी आंच पर 5 से 7 मिनट तक के लिए चूल्हे पर रखें और इसको पकाएं। 7 मिनट बाद आप इसका ढक्कन ढाँप दें और हल्की आंच पर दम लगा दें। तकरीबन 3 मिनट तक आप इसको दम पर रखें और जब इसका दम आप खोल दें तो आप इसे निथार कर कप में उंडेल लें। कलौंजी की चाय तैयार हो जाएगी। ये देखें, हमारी कलौंजी की ये चाय तैयार है। जो तरीका अभी मैंने आपको बताया था बिल्कुल उसी तरीके से मैंने ये चाय तैयार की है। रेशे और बलगम से छुटकारा हासिल करने के लिए आपने कलौंजी की ये चाय 15 से 20 दिन तक रोज़ाना सुबह निहार मुँह पीनी है। कलौंजी की ये चाय मर्द और ख़वातीन, लड़के और लड़कियां सभी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको पीने से आपका रेशा और बलगम बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। कम उम्र बच्चों को ये नुस्खा इस्तेमाल ना करवाएं, सिर्फ बड़े लोग ये इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला आपके मुंह और नाक से बहने वाला बलगम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। बाज़ औक़ात गले में बलगम अटकने की शिकायत होती है, वो शिकायत भी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सो गाइज़, अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और इसको अपने तमाम फ्रेंड्स, जानने वालों और रिश्तेदारों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।